Hello guys, in this video we are going to discuss about the heart sound. As we know that जो फर्स्ट हार्ट साउंड होती है वो लव होती है, जो कि प्रोड्यूस होती है ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, यानी कि जो बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व की क्लोजिंग से प्रोड्यूस होती है। ये लो पिच्ड होती है, यानी कि लाउडर होती है, और लॉन्ग ड्यूरेशन की होती है, यानी कि ज़्यादा समय के लिए ये प्रोड्यूस होती है। तो इस लाइन को हम एक लाइन में समराइज़ करने की कोशिश करेंगे एक ट्रिक्स में, यूपी की 2 बिग सिटीज़ के नाम पे, जो कि है लव इलाहाबाद, लव लखनऊ। तो फर्स्ट जो एल है उससे हम डिनोट करेंगे जो है फर्स्ट हर्ट साउंड को, यानी कि लव को। जो ए है उसको डिनोट करेंगे हम, उसे डिनोट करेंगे ए वी वॉल्व क्लोजिंग। ए वी वॉल्व क्लोजिंग। नेक्स्ट एल को हम डिनोट करेंगे लो पिच्ड। लो पिच्ड होती है। नेक्स्ट एल को हम डिनोट करेंगे लॉन्ग ड्यूरेशन की होती है। तो इस पूरी एक लाइन में हमने पूरे हर्ट साउंड को जो है, एक हर्ट साउंड को जो कि फर्स्ट हर्ट साउंड होती है, लव होती है, उसको हमने डिनोट किया लव इलाहाबाद, लव लखनऊ। यानी कि फर्स्ट एल से हो गया लव, फर्स्ट हर्ट साउंड। नेक्स्ट ए से हो गया ए वी वॉल्व की क्लोजिंग, यानी कि ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द ए वी वॉल्व, यानी कि बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व की क्लोजिंग से प्रोड्यूस होता है ये फर्स्ट हर्ट साउंड। नेक्स्ट एल से हमने देखा कि लो पिच्ड होती है। ये जो फर्स्ट हर्ट साउंड होती है, यानी कि S1, ये लो पिच्ड होती है, लाउडर होती है जो है। नेक्स्ट एल से हमने देखा लॉन्गर ड्यूरेशन, ज़्यादा समय के लिए होती है। नेक्स्ट जो सेकंड हार्ट साउंड है वो है डब, जो कि प्रोड्यूस होता है जो है ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ द सेमी लूनर वॉल्व। ये हाई पिच्ड होती है और ये शॉर्ट ड्यूरेशन में होती है। तो इस पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को हम एक लाइन में समराइज़ करने की कोशिश करेंगे, डोंट स्ट्रेस एंड हेट समबडी। तो फर्स्ट डी से हम डिनोट करेंगे जो है सेकंड हार्ट साउंड को, यानी कि डब को। नेक्स्ट एस को हम डिनोट करेंगे सेमी लूनर वाल्व क्लोजिंग। सेमी लूनर वाल्व क्लोजिंग। नेक्स्ट एच को हम डिनोट करेंगे हाई पिच्ड। जो सेकंड हार्ट साउंड होती है वो हाई पिच्ड होती है। और नेक्स्ट एस को हम डिनोट करेंगे जो है शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होती है। जो सेकंड हार्ट साउंड होती है वो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होती है, मिनिमम टाइम के लिए होती है जो है। तो इस दोनों के दोनों हार्ट साउंड को हमने 2 ट्रिक्स में याद करने की कोशिश की। फर्स्ट जो है फर्स्ट हार्ट साउंड जो होती है वो ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व से प्रोड्यूस होती है, लो पिच्ड होती है, लॉन्गर ड्यूरेशन में होती है। इसको हमने याद रखा जो है एक ट्रिक से लव इलाहाबाद, लव लखनऊ से। सेकंड हार्ट साउंड होती है डब होती है, वो प्रोड्यूस होती है ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द सेमी लूनर वाल्व से, और हाई पिच्ड होती है और शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होती है। उसको हमने याद रखा जो है ट्रिक के माध्यम से, डोंट स्ट्रेस एंड हेट समबडी। 3 हार्ट साउंड्स और होते हैं, S3, S4 और हार्ट मर्मर। S3 जो हार्ट साउंड होता है वो प्रोड्यूस होता है ड्यू टू रैपिड वेंट्रिकल फिलिंग्स के समय। जब वेंट्रिकल्स की रैपिड फिलिंग होती है तो उस समय S3 प्रोड्यूस होता है। S4 जो प्रोड्यूस होता है वो होता है एट द एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के समय, जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। और हार्ट मर्मरिंग तब प्रोड्यूस होती है जब जो है डिफेक्टिव वॉल्व्स, जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स और सेमिलुनर वॉल्व में डिफेक्ट आ जाता है, तो हार्ट मर्मरिंग साउंड प्रोड्यूस होती है जो है। लेकिन ये हमको पढ़ना नहीं, बेसिकली हमको 2 साउंड्स याद रखने हैं, S1 और S2। S1 जो होता है वो लव होता है। S1 को याद रखने के लिए लव इलाहाबाद एंड लव लखनऊ, और S2 को याद रखने के लिए डोंट स्ट्रेस एंड हेट समबडी। 2 ट्रिक्स में आपको